नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आराध्या मिश्रा और मैं आज सभी के सामने आज आई हूँ बताने कि आदमी के प्रकृति के बारे में। तो आदमी की 3 प्रकृति होती है, जिसे वात, पित्त और कफ 3 प्रकृति के हिसाब से बांटा गया है। कुछ आदमी ऐसे होते हैं जो कि कुछ भी खा लें पर वो मोटे नहीं होते, तो उनके अंदर वात प्रकृति का चीज़ है। और कुछ आदमी ऐसे होते हैं जो थोड़ा भी खाते हैं तो वो मोटे हो जाते हैं, तो वो है कफ। और जो थोड़ा खाते हैं फिर